वेलकम यूएस टेक्निकल में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आपका जो इंस्टाग्राम है, इंस्टाग्राम का जो वीडियो ऑडियो कॉल का साउंड आपको नहीं आ रहा है, उसकी आवाज़ नहीं आ रही है, तो आपको किस तरह उसकी आवाज़ चालू करना है वो आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। इससे पहले अगर दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए दोस्तों, मैं वीडियो को शुरू कर लेता हूँ। आपको क्या करना है दोस्तों, आपका जो इंस्टाग्राम है उसको ओपन नहीं करना है। आपको जो फ़ोन का सेटिंग है उस सेटिंग को आपको ओपन कर लेना है। आपका कोई सा भी फ़ोन हो, आपको फ़ोन का सेटिंग का ओपन कर लेना है। तो यहाँ से आपको जैसे ही थोड़ा नीचे स्क्रॉल करोगे तो आपको साउंड के नीचे ऐप्स वाला फ़ोल्डर आपको देखने को मिलेगा। तो ऐप्स वाले फ़ोल्डर पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप ऐप्स वाले फ़ोल्डर पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ सारे ऐप्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो सारे ऐप्स में आपको ढूंढ लेना है, इसमें इंस्टाग्राम आपको ढूंढ लेना है। तो मैं यहाँ से इंस्टाग्राम ढूंढ लेता हूँ। जैसे इंस्टाग्राम ओपन करूँगा, यहाँ आपको दिख रहा होगा दोस्तों परमिशंस। परमिशंस पे आपको क्लिक कर लेना है। जैसे आप परमिशंस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा डोंट अलाउ में आपका हो रहा होगा। तो आपको डोंट अलाउ में यहाँ आपको अलाउ कर लेना है। तो कॉल्स में मैं जैसे क्लिक करूँगा तो यहाँ से अलाउ कर लेना है। और जो ऑडियो कॉल है वो फ़ोन्स वाले, इसको फ़ोन्स पे आपको अलाउ कर लेना है। जैसे आप अलाउ करोगे तो थोड़ा बैक और लेना है। बैक लेने के बाद में आपको नोटिफिकेशन पे जाना है। जैसे आप नोटिफिकेशन पे जाओगे तो यहाँ हाल आपको ऑल नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो आप कोई सा भी आप चाहते हो इसका नोटिफिकेशन मेरे को नहीं मिले, या बंद करना चाहते हो या चालू करना चाहते हो, तो आप इस तरह कोई सा भी कर सकते हो। तो आपको इस तरह से किसी का भी नोटिफिकेशन आप चाहते हो कि मेरे को या मैसेज का नोटिफिकेशन मिले, लाइव वीडियो कॉल का नोटिफिकेशन मिले, तो आप इस तरह से किसी भी का भी कर सकते हो। अगर दोस्तों आपको अगर हमारी वीडियो अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें।